उसके बाद सीएम को सीएम पोजीशन होगा बाद में रोटेशन होगा, सेंट्रल में सीएम के पहले नहीं होगा, सीएम पोजीशन के पहले नहीं होगा रोटेशन। ओके चलो क्या था तो इफ आई कंसीडर तो आपका बेसिक मैकेनिक्स वाला पार्ट हो चुका है। वी आर गोइंग टू कंसीडर वी आर गोइंग टू कंटिन्यू विद द नेक्स्ट पार्ट अगर यहां पे एंड आई थिंक आपका काइनेमेटिक्स एंड ये वाला पार्ट भी हो चुका है। सो ओवर हियर जस्ट अ मिनट ओके सो आपको काइनेमेटिक्स और एनर्जी वाला पार्ट भी हो चुका है एंड वी आर गोइंग टू कंटिन्यू विद द नेक्स्ट पार्ट वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ वेरी फ्रेश पार्ट। ओके so we are going to start with a very fresh part that is so over here okay we are going to start with a fresh part so over here we are going to start with a fresh part that is the heat and thermodynamics ठीक है हम लोग हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स यहाँ पे पार्ट स्टार्ट करेंगे। ओके इट इज एब्सोल्युटली अ न्यू पार्ट एंड अगर आप देखोगे ये वाला पार्ट अगर आप देखोगे ओके इट इज नॉट कनेक्टेड विद द काइनेमेटिक्स इन एनी टर्म्स। ओके बस एक फोर्स का एक फॉर्मूला हम लोग थॉट फॉर्मूला यूज करेंगे फोर्स का मतलब वरना तो यहाँ पे एंड मोमेंटम का वरना तो यहाँ पे कोई भी रिलेशनशिप नहीं है बिटवीन द काइनेमेटिक्स एंड थर्मोडायनेमिक्स दैट्स अ हीट पार्ट ठीक है। सो द फर्स्ट थिंग फर्स्ट ओके आई थिंक सो कि काइनेमेटिक्स आपको हो गया है तो आई थिंक सो आपको आता है वो चीज सो इवन इफ यू हैव एनी डाउट्स आई विल क्लियर द डाउट्स अ लिटिल बिट लेटर ठीक है आई विल क्लियर द डाउट्स अ लिटिल बिट लेटर मैं बाद में आपके डाउट्स वगैरह क्लियर कर दूंगा डोंट वरी अबाउट दैट ठीक है। बट फर्स्ट वी गोइंग टू दैट बिफोर वी स्टार्ट विद दैट पार्ट अंडरस्टैंड दैट हीट हीट इज अ वेरी न्यू चैप्टर सो इफ आई कंसीडर द वर्क पावर एंड एनर्जी वर्क पावर एंड एनर्जी हम लोगों ने यहाँ पे बेसिकली कंसीडर किया है लेट अस फर्स्ट टॉक अबाउट समथिंग कॉल्ड एज हीट ओके लेट अस फर्स्ट टॉक अबाउट समथिंग कॉल्ड एज हीट सो ओवर हियर इफ आई कंसीडर समथिंग कॉल्ड एज हीट ओके सो हीट डू नॉट रहते देते ओके सो हीट इज द फॉर्म ऑफ एनर्जी that we use in order to transfer the energy from one body to another. But before we go into that part, energy मानते को देख, work power energy आपको हो चुका है. So tell me what is energy. Tell me the definition of energy. What is the simplest definition of energy? Definition for capacity to do the work. Excellent. Okay. So the simplest definition of the energy is capacity to do the work. Okay. If a body has a capacity to do the work, it will be called as energy. So, what is the formula? It has a force into displacement. So, if a body is able to produce a displacement, can I say if a quantity is able to produce a displacement, can I say it will have the capacity to do the work? So, tell me one simple thing. If I talk about energy, okay? So energy is anything that can displace a body. Okay? Energy is anything that can displace the body. Simple definition. So if I consider the nature of the yard, so if I consider the not anything, okay, I have to give you the definitions of this. If I talk about, first of all, let us talk about the mechanical energy. Mechanical energy are of how many types? Two types. One is kinetic energy, which is also potential energy. Potential kinetic energy is the standard formula of half mv square. Potential energy can have various formulae. Okay. Depending on agar main gravity dekhu, to gravitational potential energy hoga. If I take spring, तो इनासिक potential energy होगा। अगर मैं static देखूँ तो electrostatic energy हो जाएगा। अगर magnetic लगाएगा तो magnetic energy हो जाएगा। Okay, and so on. Okay, तो यहाँ पे energy are of various types. Okay, potential energy are of various types. Okay, now the work is done by two types of basic forces. Okay, basic forces सिर्फ दो ही type के होते हैं। कौन से forces? Work done by two forces होते हैं। कौन से? Correct. Conservative force and non-conservative force. Conservative force and non-conservative force. Non-conservative forces क्या होते हैं? Friction, okay? Friction, viscosity, air resistance वगैरह ये सब अगर आप consider करोगे मतलब viscosity same friction takes place in case of liquids. It is called as viscosity. So basically air drag and everything. All these three are the types of friction only. So friction या friction related forces रहेंगे. They will be non-conservative. And if I consider the conservative force or conservative force वगैरह जहाँ पे gravitation फंडामेंटल फोर्सेस
all the fundamental forces are conservative in nature. Now let us proceed. Okay, basic in basic form. Okay, so let us proceed with this part. Okay, so let us talk about the energy. Let us return to the energy. Energy is anything that can displace a body. Okay, anything that can displace a body will be called as energy. Let us first talk about the first type of energy that we use. Okay, let us consider the sound. Yeah, sound energy here. Sound energy here. Yes, sir. सिंपल डेफिनेशन इफ एनीथिंग दैट कैन डिस्प्लेस अ बॉडी इट इज कॉल्ड एज एनर्जी. तो साउंड के वजह से बॉडी डिस्प्लेस हो सकता है या नहीं हो सकता? हो सकता है. इफ आई टेक अ बॉडी, ठीक है, इफ आई टेक अ स्पीकर, एकदम हेवी स्पीकर मैंने दे दिया, एंड इफ आई टेक अ वेरी हेवी स्पीकर एंड सपोज कि आई एम पुटिंग द स्पीकर ऑन अ वेरी लाउड वॉल्यूम, इफ आई एम ब्लास्टिंग द स्पीकर एट अ वेरी लाउड वॉल्यूम, सो इफ आई पुट वाटर ड्रॉपलेट्स ऑन टॉप ऑफ इट, तो यू विल नोटिस दैट द वाटर ड्रॉपलेट्स फॉर्म्स. तो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है? तो साउंड एनर्जी है या नहीं है? डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो साउंड एनर्जी है. लेट अस टॉक अबाउट इलेक्ट्रिसिटी. क्या इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी है? ओके, क्या इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी है? यस. सिंपल सा अगर मैं एग्जांपल दे दूं, फैन. ओके, कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिसिटी के जगह वैसे से ये रोटेट हो रहा है, कह रहे हैं देयर इज अ डिस्प्लेसमेंट इवन दो देयर इज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. बट डिस्प्लेसमेंट तो है ना, करेक्ट है? तो मुझे बताओ इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी है या नहीं है? लेट अस टॉक अबाउट लाइट. इज लाइट एनर्जी? यस और नो? So over here, is light energy? Yes or no? Let me take an example. Simple सा मैं पहले example ले लेता हूँ. If I take a body, okay, जैसे कि यहाँ पे light है. If I place my hand below this light, my hand getting displaced due to the light. Light energy है या नहीं है? Yes, तो displacement तो जीरो. Excellent. Atom से electron या फिर यहाँ पे macroscopic level पे तो displacement नहीं हो रहा. Heat energy is the energy that flows from higher body to the lower, from the higher temperature to the lower temperature. इसका meaning है, physics में सब कुछ higher to lower नहीं जाता, ये चलिए बताते हैं. So physics में सब कुछ higher to lower नहीं जाता है. If I consider heat energy flows from higher temperature to the lower temperature, correct है? So heat energy always flows from higher temperature to the lower temperature. If I consider gas, okay, the gas flows from higher pressure to the lower pressure, okay. So the gas flows from higher pressure to the lower pressure. If I consider current flows from higher voltage to the lower voltage, or higher potential to the lower potential, correct है? So if I consider gravitation, देख लेते हैं. A body is at, अगर मैंने इसको leave कर दिया, it will fall down. So it flows from higher height to the lower height. So physics में सब कुछ, if I consider the basics, okay? Physics में यहाँ पे सब कुछ ये lock हो गया, open कर लो जिसको. So over here, physics में यहाँ पे everything flows from higher to the lower point, okay? So physics में सब कुछ यहाँ पे it will flow from higher point to the lower point, ठीक है? So यहाँ पे it will flow from higher point to the lower point, okay? So this is how the bodies flow in case of physics. But over here, the heat is the only energy that flows from higher temperature to the lower temperature. Let's talk about a simple case. If I consider water, it is at 80 degrees Celsius, and if I consider another water, which is at 30 degrees Celsius, okay? एक पानी है जो 80 पे है, and let us say दोनों का mass same, okay? So one is at 80 degrees Celsius, and the other one is at 30 degrees Celsius, and they mix them. It will flow from 80 to 30 or 30 to 80. तो 80 वाला जो बॉडी है विल इट लूज इट और विल इट गेन इट? तो 80 का टेंपरेचर मान लेते हैं 70 पे आ गया, 30 पे गेन इट और लूज इट, तो 30 का कितना हो जाएगा? 40. अभी भी इवन दो टेंपरेचर डिफरेंस इज रिड्यूस, बट अभी भी है टेंपरेचर डिफरेंस, सो टेंपरेचर वापस क्या हो जाएगा? देयर विल बी एक्सचेंज ऑफ हीट. 70 का 60 हो जाएगा, 40 का 50,
एंड फाइनली लेट अस से दे सेटल एट 55, ओके, दोनों में 55 हो गया, अब इज देयर बी एनी एक्सचेंज ऑफ हीट? नो, ठीक है, क्यों? क्योंकि यहां पे द इज देयर एनी टेंपरेचर डिफरेंस? नो, सो विल देयर बी एनी एक्सचेंज ऑफ हीट? नो, सो द हीट इज द एनर्जी दैट, सो हीट, डस हीट एग्जिस्ट ओवर हियर? नो, हीट तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा ना, ठीक है, so heat is the energy that is that only comes into the existence when it is transferred from one body to another due to difference of temperature. अगर temperature difference नहीं रहेगा, there will be no transfer of heat. Is this part clear? So for that we require something called as, अभी आपने बताया due to difference of temperature. So for that we require something called as, for that we require something called as temperature. Okay? We are going to talk about something called as temperature. Okay? So if I consider the temperature of a body, okay, temperature, what is temperature? First of all, it will be a coordinate temperature. So, it's a unit, okay, but meaning of that. Measure of atmosphere coordinates? Average kinetic energy, that's an internal kinetic energy of the molecule, okay? We will talk about the internal energy a little bit later. Pehle hum log ekdam simple se language mein samajh ke chalte hain. Let us talk about the kinetic energy and the internal energy a little bit later, okay? So, over here, if I consider heat, if I consider heat, heat flows from higher temperature to the lower temperature. If I take, simple, मैंने एक यहाँ पे example दे देता हूँ. If I consider a body, जैसे कि मैंने एक pan ले लिया and I heat that pan, ठीक है? उसका temperature 80 degree Celsius है, ठीक है? So tell me, suppose you measure your own temperature, ठीक है? With the help of the thermometer that you have at home, उसको medical thermometer बोलते हैं, ठीक है? तो आपको reading क्या दिखाई देता है? 97. Unit क्या रहता है उसका? Fahrenheit. डिग्री सेल्सियस नहीं, इट इज फारेनहाइट. 97 डिग्री सेल्सियस का बॉयल होके इवेपोरेट हो गया, ठीक है? तो 97 रहता है दैट द यूनिट ओवर देयर इज फारेनहाइट. ओके, इफ आई कन्वर्ट इट इन डिग्री सेल्सियस तो रफली 37 के आसपास है, 35-36 के आसपास है, ठीक है? सो द इंपॉर्टेंट पॉइंट इज मेरा बॉडी का टेम्परेचर है यहाँ पे 37 डिग्री सेल्सियस, ठीक है? जनरली इट इज अराउंड 37-38 भी हो जाता है, ठीक है? विदाउट एनी फीवर 38 के आसपास भी होता है. व्हेन यू स्लीप द बॉडी टेम्परेचर आपका थोड़ा बहुत लो हो जाता है बिकॉज ऑफ ब्लड फ्लो रिड्यूसर्स. ओके, तो आपका बॉडी का टेम्परेचर कितना है अभी? 37 डिग्री सेल्सियस. इफ द पैन दैट यू हैव हीटेड इज एट 80 डिग्री सेल्सियस एंड यू टच दैट पैन, आई विल फील दैट द पैन इज वार्म और इज इट कोल्ड? वार्म, करेक्ट है, बिकॉज द हीट इज फ्लोइंग फ्रॉम दैट पैन टू माई हैंड, सच इज दैट द बॉडी इज वार्म. एंड साइमल्टेनियसली सपोज इफ आई टच एंड आइस क्यूब का जनरली टेम्परेचर कितना रहेगा? जीरो, ठीक है? जीरो या उससे लोअर ही रहेगा, तो जीरो मान के चलते हैं. तो आई विल से दैट द बॉडी इज कोल्ड, क्योंकि मेरे बॉडी का टेम्परेचर कितना है? 37, और जब मैं बॉडी को टच कर रहा हूँ उसका कितना है? जीरो. सपोज हाइपोथेटिकली एक एनिमल है जिसका बॉडी टेम्परेचर ही -5 डिग्री सेल्सियस है, जिसका बॉडी का टेम्परेचर ही -5 डिग्री सेल्सियस है, अगर वो आइस क्यूब को टच करेगा, विल ही फील दैट द बॉडी इज हॉट और कोल्ड? Okay. Even though my same ice cube ले रहा हूँ, you will feel that the body is hot, correct? So tell me, जो हम लोग hotness और coldness बोलते हैं, that the body is hot or cold, okay? Is it a fixed term or is it a relative term? Relative term. मतलब मेरे हिसाब से body cold है, अगर मेरे से कोई lower temperature रहेगा, उसके हिसाब से वो body क्या है? Okay. So hotness या coldness कोई भी ऐसा हम लोग body बोल दे सकते हैं कि this body is hot or this body is cold. Simple सा logic होता है कि अगर relatively उसका temperature मेरे से लेस रहेगा तो कोल्ड है, मेरे से ज्यादा रहेगा तो हॉट. व्हेनेवर आई टेक द टेंपरेचर, द टेंपरेचर स्केल इज बेसिकली डिवाइडेड इनटू, द टेंपरेचर स्केल इज बेसिकली डिवाइडेड इनटू कितने पार्ट्स होते हैं यहां पे? तीन. स्टैंडर्ड, एक स्टैंडर्ड, देयर आर थ्री टेंपरेचर स्केल्स. फर्स्ट कौन सा होता है? पहले डिग्री सेंटीग्रेड ले लेते हैं. ओके, सो फर्स्ट वी आर गोइंग टू सी इज द डिग्री सेंटीग्रेड. ओके, सो डिग्री सेंटीग्रेड स्केल over here, if I consider the degree centigrade scale, it is scaled as per the freezing and boiling point of water. We are going to check that part a little bit later. Okay? The second scale over here is the Kelvin scale. So, पहले यहाँ पे Kelvin scale ले लेते हैं. So, over here we have Kelvin scale. Okay? So, Kelvin scale के लिए यहाँ पे generally we write it as K. Okay? ये जो K रहेगा ये capital रहेगा because it is named after the scientists,
becomes 273. ठीक है, टी के ओवर हियर विल बी इक्वल टू टी सी प्लस 273, करेक्ट है? तो ओवर हियर टी के विल बी इक्वल टू टी सी प्लस 273. दिस इज द नॉर्मल केल्विन स्केल एंड टेम्परेचर सेंटीग्रेड स्केल. इफ आई वांट टू ड्रॉ अ ग्राफ, देखो किस कौन से क्वांटिटीज के बीच में होगा. ओके, तो क्या था, इफ आई वांट टू ड्रॉ अ ग्राफ, एवरीवन, इफ आई वांट टू ड्रॉ अ ग्राफ बिटवीन टी के एंड टी सी, एवरीवन, ओके, टी के टी सी के बीच में मुझे ग्राफ चाहिए. ठीक है, कौन सा एक्सिस पे, इसे कौन सा एक्सिस पे, तो कैन आई राइट ओवर हियर, कैन आई राइट दिस पार्ट एज टीके के जगह पे कह रहे हैं वेक्टर सेस वाई और टीके के जगह पे प्लस, करेक्ट है? दूसरे वाले थे, मुझे बताओ सबसे पहले तो ये जो वो पकड़ा अपने बाद में देख लेते हैं. ठीक है, फिर भी ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ ऑफ कर्व आइडेंटिफाई करना बहुत ही सिंपल होता है. अभी ये लुके इसका रेश्यो क्या है, यहाँ पे कुछ भी लिखा है, मतलब रेश्यो क्या है, और एक्स का रेश्यो क्या रहेगा यहाँ पे. ठीक है, आपको कुछ भी रहेगा, इट विल बी अ सिंपल सा लॉजिक है, समझ लीजिए. अगर वाई रेश्यो वन है और एक्स रेश्यो भी वन है यहाँ पे, तो इट विल बी अ स्ट्रेट लाइन. अगर ये छोड़कर आपको कुछ भी रहेगा, इट विल बी अ कर्व. आगे यहाँ पे देखते हैं, लेट अस प्लॉट द पॉइंट्स. So before we go into the points part, before we go into the points, let us check something. Okay, let us check something. That is, let me plot the points. अब यहाँ पे देखो, ये x axis है, ये y axis है. How do you plot the points? इसको पहले आप क्या लेंगे? Zero. If x is equal to zero, y का वैल्यू कितना आ जाएगा? So that बाद में हम लोग क्या करेंगे? Y को क्या लेंगे? Zero. अगर y को zero लेंगे, तो x का वैल्यू? I said. अगर y को हम लोग जीरो ले लेंगे तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा? माइनस 273. लेट मी प्लॉट द पॉइंट्स. ओके, लेट मी प्लॉट द पॉइंट्स ओवर हियर. सो इन दिस केस, इफ आई प्लॉट द पॉइंट्स, सो फर्स्ट पॉइंट क्या है? 0,273. दिस पॉइंट यहाँ पे क्या पे तो आ जाएगा 0,273. एंड नेक्स्ट पॉइंट कितना है? माइनस 273,0. सो माइनस 273,0 विल बी समवेयर ओवर हियर. If I draw the line, it will be a straight line. Okay. Simple sir, यहाँ पे scale है. Okay. This is a simple scale between the Kelvin and the Celsius. Second scale. अभी मैंने कितने scales देख लिए यहाँ पे? दो. Okay. एक तो degree Celsius है और दूसरा क्या है? Kelvin. The third one I am going to check is Fahrenheit. So if I check the Fahrenheit scale, okay. If I check the Fahrenheit scale, okay. सिंपल TF will be equal to 9/5 TC plus 32. ठीक है, TF will be equal to 9/5 TC plus 32. उसे मतलब आप यहाँ पे देखो, TK के बीच में रिलेशनशिप आया, TK को मैंने क्या लिखा था? Y. तो TX, TC को क्या लिखा था? X. उसे मतलब TF को क्या लिखूँ मैं? Y. TC को मैं क्या लिखूँ? X plus 32. Tell me one simple thing. यहाँ पे ऐसे तो स्ट्रेट लग रहा था. यहाँ पे ध्यान दे दो, एक्स को सबसे पहले क्या सब्स्टिट्यूट करोगे? जीरो. तो वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा? 32. अगर एक्स को जीरो सब्स्टिट्यूट करोगे तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा? 32. बाद में वाई को आप जीरो सब्स्टिट्यूट करोगे, यहाँ पे देख लो, y अगर जीरो हो गया तो 9/5x माइनस 32 इज इक्वल टू जीरो. 9/5x इज इक्वल टू माइनस 32. माइनस 32 इनटू 5 इज माइनस 160 डिवाइडेड बाय 9. ठीक है, नाउ बिफोर वी प्लॉट दिस ग्राफ,
160 divided by 5 हो जाएगा. ओके नाउ हाउ डिड आई कैलकुलेट 32 into 5 क्विकली. ओके इधर सिंपल सा लॉजिक होता है. इफ आई टेक एनी टू डिजिट, मुझे कोई भी टू डिजिट इवन नंबर बता दो. टू डिजिट इवन नंबर 64, 80 थोड़ा बढ़ा लेते, 84 ले लेते. 84 इंटू, चलो मैं थ्री डिजिट और फोर डिजिट भी दे दूंगा. लेट मी स्टार्ट विद अ सिंपल नंबर. 84 इंटू 5 विल बी इक्वल टू 420. ओके 84 इंटू 5 विल बी इक्वल टू 420. ओके थोड़ा सा और बड़ा नंबर ले लेते हम लोग. लेट अस टेक अ थ्री डिजिट नंबर. लेट अस टॉक अबाउट और बड़ा ले लेते. लेट अस टॉक अबाउट ओके 364. 364 into 5 will be equal to 1820. 364 into 5 will be equal to 1820. Now the question arises, how am I calculating this quickly? Simple some logic. Correct. Half karke hum log 10 se multiply karenge, everyone looks like. Simple some logic hai. Aapne number ke bajaye, let me give you the visual presentation, aapko bhi samajh mein aa jayega. 364 tha? इंटू क्या था 5. आपको सिंपली क्या करता है, इसको डिवाइड बाय 2 करना. इसको अगर मैं डिवाइड करता हूं तो क्या मिलेगा 182. आगे आपको बस 0 लिखना है. आंसर कितना हो गया 180. ओके ये कैसे आया 5 को मैं सिंपली क्या लिखूंगा 10 बाय. ठीक है सिंपली लिखिए 90 रख 10 बाय. ओके लेट मी टेक वन मोर नंबर. ओके लेट मी टेक वन मोर नंबर. आप मुझे इसका आंसर बता दो. लेट अस टेक क्वेश्चन है 47. 47 * 5 कितना हो जाएगा. Not a stupid. Just tell me the answer. 47 into 5. 2, 3, 15 into 5. A decimal right में shift हो जाएगा तो कितना हो जाएगा? 2, 3, 5. Similarly, if I divide the number by 5, जैसे कि अगर मैंने एक number दे दिया, let me divide it by 5. जैसे कि let us talk about एक number दे देते, let us take 74. 74 divided by 5. अगर multiply by 5 का तो क्या किया था? Divide by 2. अगर divided by 25 का आंसर कितना रहेगा 25 को मैं 100 by 4 लिख सकता हूं. तो 4 से बस मल्टीप्लाई करना है. सो 87 into 4 87 into 2 कितना हो जाएगा 174. करेक्ट है. 174 into 2 कितना हो जाएगा 348. ठीक है सो आंसर क्या रहेगा यहां पे 3.48. ठीक है दिस शुड बी द आंसर. इज दिस पार्ट क्लियर टू एवरीवन. There are many more tricks that I will tell you along the way. जैसे कि अगर मैं और एक आपको बता दूं, तो एक सिंपल सा अगर मैं नंबर ले लेता हूं, तो अगर मैं सिंपली आपको एक नंबर ले लेता हूं, let us talk about the squares. So over here, if I take 75 का square कितना हो जाएगा? 75 का square. Don't touch the pen. Just get the answer. 5625. Okay. 5625. कैलकुलेटिंग दिस क्विकली. एक ना इजी इजी से ट्रिक्स है. 75 का स्क्वायर कितना बोला मैंने 5625. इजी है. 7 का नेक्स्ट नंबर क्या होता है 7 into 8 56. तो आंसर 56. आगे लास्ट में 25 होता है. तो क्या आप देगा आंसर 5625. सिमिलरली इफ आई गिव यू द नंबर 55 है 5 है 5 का नेक्स्ट नंबर 3025. करेक्ट है. तो आंसर 3025. If you take 95 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 9025. 9 का नेक्स्ट नंबर 10. 9 into 10 कितना हो जाएगा 90. आगे 9025. इजी है ये पार्ट. देयर आर मेनी मोर थिंग्स. जैसे कि अगर मैं और एक इजी से आपको ट्रिक बताऊं, लेट अस टॉक अबाउट 38 into 42. डू नॉट टच द पेन, जस्ट गेट द आंसर. 38 into 42 विल बी इक्वल टू एकदम सिंपल है.
मैंने नंबर आपको क्या बताया था, 42 into 38 मैंने बताया था, ठीक है। So if I talk about 42 into 38, this can be written as 40 plus 2, and can this be written as 40 minus 2? Remember, if you check the number carefully, it is arranged in the terms of a plus b, a minus b, which is equal to a square minus 40 ka square 1600 plus 2 ka square 4, 1600 minus 4 kitna ho jayega, matlab 596. Is this part clear? So using the similar trick, can we 31 into 29 कितना हो जाएगा? 31 into 29. पहले तो आप लिखोगे कि आपको 30 minus 1 जी है ये पार्ट। धीरे धीरे आपको ये सब टर्म्स यूज हो जाएगा। डू नॉट नो नीड टू बाय दिस, आप अप्लाई करते जाओगे, यू विल बी फैमिलियर विद दिस पार्ट। ओके, so if I check, let us go, let us enter to the same point. So if I check over here, okay, if I check, so let us enter to this point. Abhi yahan pe graph mein hai, similarly yahan pe 169 I have calculated this part. Okay, so if I check the graph over here, then me yahan pe graph x or y axis ke piche banega, y axis pe kya hai, yahan pe y axis pe ye aur x axis pe kya hai यहाँ पे हम लोगों ने दो तीनों स्केल देख लिए हैं। ओके, सो ऑन द टॉप राइट डाउन, फर्स्ट ऑन द टॉप राइट डाउन सिंपल से ग्राफ सर, ऑन द टॉप राइट डाउन ई टाइम ई ट्रांसफर एंड थर्मोडायनेमिक्स, ई ट्रांसफर एंड थर्मोडायनेमिक्स ये एक्चुअली एक कुछ भी लिखने की जरूरत है, वेट अ मिनट, आई विल गिव यू द डेफिनेशन। ये एक्चुअली एक चैप्टर नहीं है, सेक्शन है। ओके, इफ आई डिवाइडेड इन द चैप्टर फॉर्म, यहां पे चार चैप्टर बनेंगे, हीट ट्रांसफर सबसे पहले तो बनेगा, यहां पे थर्मल एक्सपेंशन है, थर्मोमेट्री जिसमें स्केल्स वगैरह देखेंगे हम लोग, सेकंड इज द हीट ट्रांसफर, व्हाट आर द थ्री मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर, सॉरी कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड हीट, ये सेकंड बनेगा। थर्ड यहां पे बनेगा, थर्ड पार्ट यहां पे बनेगा। ओके, थर्ड पार्ट यहाँ पे बनेगा केटीजी, काइनेटिक थ्योरी ऑफ द गैसेस, जिसमें आपका ये आएगा आइडियल गैस इक्वेशन डीवी इज इक्वल टू एनआरटी, एंड फोर्थ चैप्टर बनेगा थर्मोडायनेमिक्स। ठीक है, तो कोई ये सिंगल चैप्टर नहीं है, चार चैप्टर का कॉम्बिनेशन है, तो पूरा हम लोग सेक्शन ही देखेंगे। इट माइट टेक सम टाइम, 11-12 लेक्चर्स लगेंगे, बट वी विल कंप्लीट दिस पार्ट। ओके, चलो राइट डाउन लेवल एंड राइट डाउन लेवल एंड राइट डाउन ई ई the energy that is transferred, the energy that is transferred from one body to another, the energy that is transferred from one body to another due to difference in temperature, due to difference in temperature called as ye level at the plateau thermometer temperature thermometer sab log aapne dekhe honge। So here I write down temperature is the measure of how hot or cold, temperature is the measure of how hot or cold a body is
how hot or cold a body is relative to other body. रिलेटिव टू अदर बॉडी, ठीक है। हम लोग हॉट और कोल्ड हम लोग से क्या करते हैं, कंपेयर, पर डेफिनेट मेजरमेंट नहीं होता उसका। ओके ओके, देवा नानी मैडम, टेम्परेचर स्केल्स देवा नानी मैडम, टेम्परेचर स्केल्स। ओके, बाद में देखो, देर आर थ्री टेम्परेचर स्केल्स एंड स्टार्ट कॉपिंग डाउन फ्रॉम द सेकेंड कॉलम। There are three temperature scales. I start up it from the second column. थोड़ा सा आपका हैबिट रख लो, लेकिन अभी अगर आपने बता दिया चलेगा।
okay, always draw the diagram on the right hand side. Always draw the diagram on the right hand side. अभी अगर आपने बना लिया चलेगा, नेक्स्ट टाइम से थोड़ा सा ये ध्यान रखना. क्या कुछ दिखता नहीं है यहाँ पे हम लोग ने कितने स्केल्स देखे हैं, 3 सेल्सियस, फारेनहाइट और केल्विन. फर्स्ट मैंने अगर आप देखोगे तो फर्स्ट ग्राफ किसके बीच में बनाया है, केल्विन और सेल्सियस. सेकंड ग्राफ मैंने बनाया है फारेनहाइट और सेल्सियस. तो थर्ड ग्राफ किसके बीच में बनेगा, केल्विन एंड कौन सा बचा है, केल्विन एंड फारेनहाइट. तो उसके लिए सबसे पहले तो आप मुझे इक्वेशन बताओगे. इक्वेशन यहाँ पे TF = 9/5 TC + 32 है ना, तो TC की जगह पे आप क्या सब्स्टिट्यूट करोगे, TK - 270 सब्स्टिट्यूट करो. गेट द इक्वेशन. इक्वेशन मुझे आप रेशो में ही बताओगे, ठीक है चलेगा. इक्वेशन मुझे रेशो में ही बताओ, देन प्लॉट द ग्राफ. ओके गो. आपको थर्ड ग्राफ निकालना है किसके बीच में, केल्विन एंड फारेनहाइट. फर्स्ट गेट में द इक्वेशन, देन प्रोसीड विद द ग्राफ. The third graph. If you're done, then tell me the equation first and then continue with the graph.
रेशियो में जो चलेगा वैसे भी चलेगा तो इक्वेशन देखिए आप ठीक है टीके और टीके का निकाल दिया एफ और टीके का निकाल के क्या बचा टीके एंड टीएफ कोई भी पहले आप पाँच एक्सिस पे दे दो फर्क नहीं पड़ेगा वैसे पर टीएफ लोगे तो बेटर रहेगा अब तीसरे के जगह पे क्या चाहिए मुझे ठीक है चाहिए ना तीसरे के जगह पे क्या रखूंगा ठीक है माइनस टू सर ठीक है और सबके राइट पर फोर ओपन कर दूंगी सर आ गया कोई
आपने स्टार्ट किया नहीं, अगर मैंने तो हाफ हाफ बुक को अगर आप डिवाइड करके दो हिस्से कर सकते हो। नेक्स्ट बात करना दो पार्ट। ओके ओके सिंपल है यार। ये जैसे कैलकुलेशन था एवरीवन ओके। सो रेशो में चाहिए तो रेशो में भी रख सकते हो। तो अब यहाँ पे सिंपल है, इसको मैं क्या लिखूंगा y और इसको मैं क्या लिखूंगा x माइनस 2297। यहाँ पे देख लेते हैं, सो इफ आई राइट दिस डाउन, ये x है ये y है। x जब भी जीरो हो जाएगा अभी y का वैल्यू, x जब भी जीरो हो जाएगा तो y का वैल्यू माइनस 2297 by 5, और जब y जीरो हो जाएगा अभी x का वैल्यू 2297 by 9। ठीक है, सिंपलीफाई नहीं करोगे फिर भी चलेगा ये दो इंच। ठीक है, सो यहाँ पे सेम प्लॉट, अगर मैं प्लॉट करूँ ग्राफ
तो ग्राफ अगर मैं प्लॉट करूँ तो ऐसे कुछ आ जाएगा एक्स इक्वल टू 0, माइनस समथिंग, ये 0, -2297/5 एंड वाई इक्वल टू 2297/9, ठीक है, 2297/9 डिवाइडेड बाय 9, 0, सो यू विल ऑब्टेन अ ग्राफ समवॉट लाइक दिस। इज दिस पार्ट क्लियर? दिस इज अ ग्राफ बिटवीन द TF एंड TK। आई होप एवरीवन इज क्लियर विद दिस। Okay. Everyone done this? You know the answer, right? जिसका बाकी है देख लो, जिसका बाकी है। I hope everyone is done with this. इसका बाकी है तो लिख सकते हो, थोड़ा फटाफट लिख, डायग्राम ऑन दे राइट, डायग्राम राइट में ड्रॉप करो, ठीक है, अभी के लिए जाओगे तो याद रख लो डायग्राम हमेशा ऑन द राइट हैंड साइड, ठीक है। जनरल जो मतलब अगर आप बोर्ड्स के लिए भी अगर आप देखोगे ही है तो हमेशा डायग्राम राइट में ड्रॉ करोगे, इट विल बी नीट एंड क्लीन, जनरल कन्वेंशन है, और वहां पे विजिबल भी होता है आपको क्या क्या चीजें चाहिए। ओके, आई होप एवरीवन हैज अंडरस्टूड दिस। ड्रॉ अ लाइन एंड राइट डाउन न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन, न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन numericals based on temperature scales, numericals based on temperature scales, first लिख लो, first लिख लेना, पहले simple numericals के साथ start करेंगे, then we will go into the tough numericals, so write down first, if the temperature in, if the temperature in if the temperature in yes if the temperature in degree centigrade is, if the temperature in degree centigrade is okay, if the temperature in degree centigrade is simple value le lete hain 50 degrees Celsius, 50 degrees Celsius 50 50, so calculate the temperature in Kelvin and Fahrenheit. मुझे बताओ यहाँ पे डेटा किसका दिया है, टीसी दिया था आपको, क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, टीके एंड टीएफ, गो अहेड सबसे पहले से कर दिया उसे। Thank you.
चला जल्दी जल्दी तो ओवर ईयर मुझे टीसी दिया था, ओके कितना दिया था छुट्टी, ओके तो टी के आई थिंक सो सबको आ गया, सबको डेटा दिया था यहाँ पे, टी के का वैल्यू कितना आया 323 डिग्री करेक्ट है, डिग्री सेल्सियस और डिग्री फारेनहाइट होता है, केल्विन में डिग्री नहीं आता। आई होप सो फर्स्ट पार्ट सबको आ गया है। टीएफ का वैल्यू कितना आया 122 9/5 टीसी प्लस 32 टीसी का वैल्यू 50 था, 50/5 से तो हो जाएगा 10 का 90 तो कितना आया 122 डिग्री फारेनहाइट, फारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस को डिग्री फारेनहाइट और सेल्सियस डिग्री में होता है, बट केल्विन सिर्फ केल्विन होगा, उसके आगे कोई डिग्री वगैरह नहीं लगेगा। इजी पार्ट था, ओके राइट डाउन। आई होप सो सबको ये आ गया, किसी को नहीं आया तो बताओ। आई होप सो सबको आ गया ये चीज, राइट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, पहले हम लोग सिंपल न्यूमेरिकल से के, देन वी विल गो टू द टफ न्यूमेरिकल। सो राइट डाउन, कैलकुलेट द टेंपरेचर इन, यस नॉट टॉप राइट, कैलकुलेट द टेंपरेचर इन केल्विन इफ, कैलकुलेट द टेंपरेचर इन केल्विन इफ टेंपरेचर इन डिग्री फारेनहाइट इज, कैलकुलेट द टेंपरेचर इन केल्विन इफ डिग्री फारेनहाइट इज, इधर मुझे कोई भी सिंगल डिजिट नंबर बता दो। 7 फारेनहाइट, 7 डिग्री फारेनहाइट, गो अहेड, 7 डिग्री फारेनहाइट, कैलकुलेट द टेंपरेचर इन केल्विन इफ द टेंपरेचर इन फारेनहाइट इज 7, यस आपको क्या पता है, टीएफ पता है, आपको कैलकुलेट क्या करना है, टीके, टीएफ आपको पता है, कैलकुलेट क्या करना है आपको, टीके, सबस्टिट्यूट इन एडवांस, इक्वेशन वहां पे है, आपने भी डिराइव किया है, 5 टीएफ इज इक्वल टू 9 टीके माइनस 227, बोलो, A20 divided by 3.
Yes, data sheet का दिया है TN, tape का मैंने कितना दिया है 70, आपने सब छोड़ कर तो देखा और सब कितना आएगा 59.1 देखते हैं क्या है इसको नहीं आया वो बताओ मुझे अगर नहीं आया तो देना सॉल्वेंट आ गया रेशो आइटम सर रेशो तो सबको ही आ गया रहे रखो क्या चलेगा कुछ ऐसा इश्यू नहीं है पब्लिक का टॉप नहीं होता सबको आ गया इजी तो क्वेश्चन ही राइट डाउन थर्ड क्वेश्चन राइट ऑन द थर्ड क्वेश्चन राइट डाउन कैलकुलेट द टेम्परेचर एट विच Calculate the temperature at which the Fahrenheit scale and degree Celsius scale overlap. The Fahrenheit scale and the degree Celsius scale overlap. Go on. I think so. Everyone is minus 40. Everyone want the answer of minus 40? करना क्या है क्वेश्चन में देखो क्वेश्चन में सिंपली आपने वो यहाँ पे दिया है कि कैलकुलेट द टेम्परेचर एट विच द फारेनहाइट स्केल एंड द डिग्री सेल्सियस कोइंसाइड या फिर ओवरलैप जो भी दिया तो सिंपली बताओ आप क्या करोगे टीएफ इज इक्वल टू टीके ओके सो ओवर हियर टीएफ इज इक्वल टू टीके तो सॉरी टीसी सेल्सियस स्केल दिया सो ओवर हियर इट विल बी इक्वल टू टीसी तो टीएफ ओवर हियर विल बी इक्वल टू टीसी कोइंसाइड हो रहा है मतलब TF is equal to TC तो यहाँ पे सिंपली आप TF के जगह पे क्या सब्स्टिट्यूट करोगे TC सिंगल इक्वेशन है एक अनोन है यू विल गेट द आंसर
लेफ्ट वाइज टूटा हुआ हो गया फर्स्ट कैसे होगा इस पे माइनस साइन प्लस साइन जो भी है साइड ऑफ माइनस फॉर दिस सर पहले ऑन करो आप एस पी अरे आंसर माइनस 40 आ गया पक्का सबको आया सब्सट्रेट करो टीएफ को टीसी सब्सट्रेट करो देखो क्या आ रहा है एस आ गया सिंगुलर स्टैंड यहाँ पे भी लास्ट बेंच आया लास्ट बेंच आया और सर सब्सट्रेट करो फटाफट आगे आ गया नहीं तो बोलो नहीं आधे जगह भी सिंपली आप सब्सक्राइब करोगे टीसी यूनिट आप क्या रख सकते हो डिग्री सेल्सियस है फारेनहाइट दोनों से देखो तो टीएफ और टीसी दोनों क्या था क्वेश्चन में ही क्वेश्चन में दिया ना ओवरलैप कर रहे हैं या कोइंसिडेंट कर रहे हैं मतलब क्या हो गया दोनों का वैल्यू सेम हो जाएगी इज दिस पार्ट क्लियर टू एवरीवन मुझे बताओ अब यहाँ पे एवरीवन डन विद दिस मुझे बताओ अब यहाँ पे इफ आई कंसिडर The instrument used to calculate क्या temperature is called as the instrument used to calculate the temperature is called as thermometer correct the instrument used to calculate the temperature is called as thermometer There are three types of standard thermometer. जैसे तो thermometer बहुत सारे type के हो सकते हैं but yes जैसे तो thermometer बहुत सारे type के हो सकते हैं but over here I am going to consider only three basic thermometers. फर्स्ट देखो यहाँ पे सबसे बेसिक आपके घर पे जो यूज होता है दैट इज कॉल्ड अस मर्क्यूरी थर्मामीटर करेक्ट है सर आइटम फर्स्ट
लिक्विड थर्मामीटर या फिर ब्रैकेट में लिखना मर्क्यूरी थर्मामीटर, लिक्विड थर्मामीटर या फिर मर्क्यूरी थर्मामीटर, एंड लेट अस टॉक अबाउट दिस. लिक्विड थर्मामीटर या फिर मर्क्यूरी थर्मामीटर, ठीक है, पेनिशर ऑफ द एरियल लुक इट. सबसे पहले यहाँ पे देखो क्वेश्चन अराइज़स कि हम लोग मर्क्यूरी ही क्यों यूज करते हैं थर्मामीटर्स में. And why do we not use any other liquid? So, yeah, देखो, there are various reasons for it. Okay, यहाँ पे देखो, everyone देखे. There are various reasons for it कि हम लोग mercury ही क्यों use करते हैं. हम लोग mercury और water को compare करते हैं, then you will understand other various things. तो मेटल पार्ट्स यहाँ पे रस्ट हो सकते हैं. ओके, इफ आई टॉक अबाउट द एक्सपांशन मर्क्यूरी का, यहाँ पे हर एक थर्मामीटर में हम लोग यूज अज्यूम करते हैं कि लीनियर एक्सपांशन होगा. क्यों, आपको शॉर्ट में समझ में आ जाएगा. ओके, व्हेन आई ड्रॉ द डायग्राम, सो व्हेन आई कंसीडर द एक्सपांशन, तो एक्सपांशन के टाइम पे इफ आई वॉन्ट टू मेजर द टेम्परेचर ऑफ एसीटोन, एसीटोन का जनरली टेम्परेचर होता है 140 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, जनरली एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट होता है 140 डिग्री सेल्सियस. कैन आई मेजर दैट यूजिंग वाटर? हंड्रेड के ऊपर सीधा क्या बन जाएगा वो? बराबर है, 100 के ऊपर सीधा वो क्या बन जाएगा? स्टीम. तो वो तो पॉसिबल नहीं है. ठीक है, वो भी पॉसिबल नहीं है. ठीक है, सो दैट इज व्हाई यूज मर्क्यूरी. मर्क्यूरी से हम लोग मर्क्यूरी थर्मामीटर से हम लोग ये सब कैलकुलेट कर सकते हैं. देयर इज एब्सोल्युटली नो इश्यू विद इट. ओके, इफ आई कंसीडर द थर्ड केस, थर्ड यूज केस अगर आप देखोगे तो सो द थर्ड यूज केस ओवर हियर इज द मेनिस्कस फॉर्म्ड. ओके, द थर्ड यूज केस ओवर हियर इज द मेनिस्कस फॉर्म्ड. सो मेनिस्कस फॉर्म्ड में इफ आई कंसीडर द इनिशियल केमिकल एक्सपेरिमेंट जो हम लोग ने किए थे, वहां पे अगर आपने 9th पे एक्सपेरिमेंट किए रहेंगे, वेर यू फिल वाटर इन अ ब्यूरेट, आप देखोगे कुछ ऐसे शेप बनता है. करेक्ट है, लोअर यू बनता है, दैट इज कॉल्ड एज लोअर मेनिस्कस. ओके, दैट इज कॉल्ड एज लोअर मेनिस्कस. एंड जनरली इफ यू टेक मर्क्यूरी, तो मर्क्यूरी का अगर आप थर्मामीटर में भी देखोगे तो उल्टा बनेगा, तो उसको क्या होता है वो अपर मेनिस्कस. ठीक है, इफ यू टेक वाटर तो लोअर मेनिस्कस होता है, और इफ यू टेक मर्क्यूरी तो अपर मेनिस्कस होता है. तो उसका एक फायदा होता है अपर मिनिस्टर्स का एज कम्पेयर टू द लोअर मिनिस्टर. तो फायदा क्या है पहले मैं वो बता देता हूँ. सिंपली इफ यू टेक, हैव यू टेकन मर्क्यूरी इन योर हैंड? हां, इफ यू टेक मर्क्यूरी इन योर हैंड, फर्स्ट ऑफ ऑल टेल मी, इज इट डेंजरस? एक्चुअली नहीं. द थिंग इज इफ यू टेक मर्क्यूरी इन योर हैंड, तो अगर इफ यू टेक द मर्क्यूरी इन योर हैंड फॉर अ लॉन्ग अमाउंट ऑफ टाइम, थोड़े से आपको इचिंग वगैरह होगा for some time, and then if you wash it off, तो थोड़े टाइम के बाद तो ठीक हो जाएगा. तो कुछ ऐसे मेजर इश्यूज नहीं होते. इफ यू, तो इससे क्या हो जाएगा, इससे ये पॉइंट पे मैं और एक बार आता हूँ. Tell me, if you consume mercury, so is it dangerous for cell me, yes or no? पहले हम लोग लिक्विड फॉर्म के बारे में बात करते हैं, then दूसरे फॉर्म में. ठीक है, if I consume mercury, yes, then I'll look at. If I consume mercury, तो यहाँ पे अगर मैंने मर्क्यूरी को कंज्यूम किया, let us talk about liquid form. So is it dangerous? Yes or no? In small quantity, ऐसा कुछ नहीं होगा. So in small quantity, it is not that dangerous. Up small quantity, I will advise you not to. But still, if you accidentally consume it, तो small quantities में आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. But if you consume the mercury, yes, everyone,
But if you consume the mercury in gaseous state, then it becomes very dangerous. ठीक है, क्योंकि gaseous state में अगर आप उसको inhale कर लोगे तो आपका पूरा body paralyzed हो जाएगा. ठीक है, so over here gaseous state में it becomes dangerous, but solid or liquid, मतलब solid में तो available नहीं, आपको बहुत freeze करना पड़ेगा उसको बहुत high temperature पे, but liquid case में इतना dangerous नहीं होता. ठीक है, let us return to the point, जो मैं point पे आ रहा था. When you take mercury in your hand, देखिए ना, when you take mercury in your hand, ठीक है, so you will notice that it doesn't stick to the hand, वो completely slide होते जाता है. Same is the case with the glass. मैं और एक मर्क्यूरी का यूज केस बताता हूँ. इफ यू टेक वाटर इन द ग्लास, लेट अस से यू जस्ट एम्प्टी द ग्लास, ठीक है, जस्ट आपने पोर कर दिया, यू विल सी दैट द मॉलिक्यूल्स ऑफ द वाटर स्टिक टू द इनर पेरिफेरी ऑफ द ग्लास, बराबर. पर मर्क्यूरी के साथ ऐसे नहीं होता. अगर आपने मर्क्यूरी पूरा पोर कर दिया, पूरा का पूरा एम्प्टी हो जाए. दैट इज द अदर यूज केस कि मर्क्यूरी कभी भी साइड्स ऑफ द वेसल को स्टिक नहीं होता. बहुत कम ऐसे बॉडी से जिसके वो मर्क्यूरी स्टिक होता है, वरना मर्क्यूरी कभी भी स्टिक नहीं होता कोई भी बॉडी को. ठीक है, उसका एक एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट करके एक पार्ट आता है, यू आर गोइंग टू चेक दैट पार्ट इन डिटेल बिट लेटर. ओके, सो दैट्स व्हाई वी यूज मर्क्यूरी मोस्टली. जनरली आप एल्कोहल जैसे कि इथेनॉल भी आप यूज कर सकते हो. जैसे मैंने आपको बताया था, ये स्टैंडर्ड स्केल्स है, ये जो मैं आपको बताऊंगा थर्मोमीटर, ये स्टैंडर्ड थर्मोमीटर है. ये इसका मैंने ये नहीं कि बस यही थर्मोमीटर है, ये छोटा और बहुत सारे थर्मोमीटर भी आप बना सकते हो, बट तीन बेसिक ये स्टैंडर्ड थर्मोमीटर है. द फर्स्ट वन इज द थर्मोमीटर, जो हम लोग अभी स्टडी करेंगे. थर्मोमीटर ब्रैकेट में लिख लो, गैस थर्मोमीटर, प्रेशर थर्मोमीटर ब्रैकेट में लिख लो, गैस थर्मोमीटर. गैस थर्मोमीटर बेसिकली आपके एकदम सिंपली काम करता है. ठीक है, मुझे बताओ आइडियल गैस इक्वेशन क्या है. अगर वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, कहने से प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, तो प्रेशर वेरिएशन कैलकुलेट करके हम लोग टेम्परेचर कैलकुलेट कर सकते हैं. ठीक है, फॉर्मूला बाद में देखें. थर्ड टाइप ऑफ थर्मोमीटर, मुझे बताओ डिजिटल थर्मोमीटर किस तरह काम करते हैं, बराबर है. थर्मोमीटर्स, ठीक है, तो ये तीन तरीके के थर्मोमीटर है. मोस्ट कॉमनली यूज्ड यहाँ पे मर्क्यूरी थर्मोमीटर ही होता है, but nowadays we are switching to resistance thermometer. Resistance thermometer आपको more accurate reading देता as compared to the mercury thermometer. Mercury thermometer से compared to resistance thermometer ज़्यादा आपको accurate reading देता है. ठीक है, आपको over here if I check तो आपका जो ये होता है, ठीक है, mercury thermometer, if you go to a doctor, ठीक है, especially अगर expensive doctor रहेगा, okay, तो आपको डिजिटल थर्मोमीटर यूज करेगा, क्योंकि उसका टेम्परेचर रीडिंग ज्यादा एक्यूरेट होता है. एंड इफ यू गो टू अ डॉक्टर हु इज तो ही विल यूज द मर्क्यूरी थर्मोमीटर. ओके, सो ही और शी विल यूज अ मर्क्यूरी थर्मोमीटर. ठीक है, तो रेसिस्टेंस थर्मोमीटर जनरली आपको ज्यादा एक्यूरेट रीडिंग देता है एज कम्पेयर टू द मर्क्यूरी थर्मोमीटर. ठीक है, ये तो ध्यान देना. ओके, रेसिस्टेंस थर्मोमीटर आपको ज्यादा एक्यूरेट रहता है, बट इट इज ऑल्सो एक्सपेंसिव, चार्ज भी करते हैं आप, जाना पड़ता है. बट मर्क्यूरी थर्मोमीटर का सबसे बेस्ट यूज क्या है, उसको चार्ज वगैरह कुछ नहीं करना पड़ता, आप कभी भी कहां पे भी यूज कर सकते हो, बॉडी टेम्परेचर पे मेल होते जाए. सो लेट मी टॉक अबाउट द थर्मोमीटर्स. अभी ये तीन थर्मोमीटर्स में से, डोंट टॉक मच, यहाँ पे देखो, तो ये तीन थर्मोमीटर्स में से अभी के लिए हम लोग सिर्फ और सिर्फ मर्क्यूरी थर्मोमीटर देखेंगे. गैस थर्मोमीटर हम लोग केटीजी, ये जो इसका नेक्स्ट पार्ट है, कंप्लीट होने के बाद फॉर्मूला सबका सेम है, और कंस्ट्रक्शन भी अलग अलग है. ठीक है, तो वो सब आप बातें देख लोगे.
आपके जैसे फॉर्मूला देखना है आपको कंस्ट्रक्शन वैसे नहीं आपको कोई पूछने का नहीं बट आई जस्ट एक्सप्लेन दैट पार्ट ठीक है सो लुक इट अप इफ आई कंसीडर द नॉर्मल मर्क्यूरी थर्मामीटर यहां पे देखो मर्क्यूरी थर्मामीटर अगर आप देखोगे अभी के लिए हम लोग से बेसिक थर्मामीटर ही देखने वाले हैं सो इफ आई कंसीडर द मर्क्यूरी थर्मामीटर या थर्मामीटर कुछ ऐसे दिखाई देता है करेक्ट ओके बॉटम पे देयर इज अ बॉडी व्हिच इज यूज्ड टू मेजर द टेंपरेचर ठीक है यहां पे साइड में एक स्केल होता है ओके यहाँ पे साइड में एक स्केल होता है दिस इज डिवाइडेड एज पर यस एवरीवन लुक्स इफ आई कंसीडर द मर्क्यूरी फील्ड इन दिस थर्मामीटर एकदम सिंपली काम करता है ओके ये वाला पार्ट एकदम इंपॉर्टेंट है ध्यान दो इफ आई कंसीडर यस एवरीवन लुक इफ आई कंसीडर द मर्क्यूरी फील्ड इन दिस थर्मामीटर तो यहाँ पे लेट अस से कि एट दिस लेंथ ओवर हियर इज इक्वल टू 8 सेंटीमीटर एट 50 डिग्री सेल्सियस ठीक है 8 centimeter at 50 degrees Celsius. When I heat the body, okay, look here. When I heat the body, generally, 99.9% of the time, body will expand or will it contract? 99.9 to bol raha if I consider a special case like animal as behavior of the water, jahan pe 0 to 4 ho, expand karne ke jagah pe contract karega, aur 4 to 0 jagah pe full karo, contract karne ke jagah pe expand ho jayega. ऐसे एक दो स्पेशल केस अगर आपने छोड़ दिया तो 99% ऑफ द टाइम तो ये एक्सपांड ही होगा तो टेल मी वन सिंपल थिंग इफ आई हीट इट फिर सबसे पहले टेंपरेचर कितना था 50 डिग्री सेल्सियस एंड द लेंथ ऑफ द मर्क्यूरी वाज 8 सेंटीमीटर एज सून एज आई हीट इट विल इट एक्सपांड और विल इट कॉन्ट्रैक्ट तो यहां पे आ गया फिर द लेंथ ओवर हियर ऑफ द मर्क्यूरी कॉलम बी इक्वल टू 12 सेंटीमीटर एंड द से 60 डिग्री सेल्सियस ठीक है This is the linear scale. अगर practically जब ये हम लोगों ने scale draw किया, it was seen that the scale will almost be linear or the relationship was almost linear. तो यहाँ पे हम लोगों ने linear scale ही आता है. अभी linear scale का meaning क्या है? If I draw the graph of temperature versus the length, okay? Temperature degree Celsius में यहाँ पे. If I draw the graph of temperature versus length, मुझे बताओ first temperature कितना है? जब तक क्वेश्चन में स्पेसिफाई नहीं किया रहेगा वी हैव टू अज्यूम दैट देयर इज अ लीनियर रिलेशनशिप बिटवीन द लेंथ एंड द टेंपरेचर ठीक है हम लोगों को जब तक क्वेश्चन में स्पेसिफाई नहीं किया रहेगा तब तक हम लोगों को अज्यूम करना पड़ेगा देयर इज अ लीनियर रिलेशनशिप बिटवीन द लेंथ एंड द टेंपरेचर ये चीज आपको ध्यान रखना है दिस इज पार्ट क्लियर टू एवरीवन तो यहां पे इफ देयर इज अ लीनियर रिलेशन प्रैक्टिकली अगर आप देखोगे ना थोड़ा सा डिविएट होता है ये एग्जैक्ट लीनियर नहीं रहेगा थोड़ा सा डिविएट होता है ओरिजिनल वैल्यू से ठीक है यार वैसे तो चेंजेस पार्ट है लिटिल बिट लेटर बट अगर यहां पे देखोगे तो यहां पे लीनियर रिलेशनशिप बिटवीन रहेगा बिटवीन द लेंथ एंड द टेंपरेचर ठीक है नाउ ओवर हियर इफ आई इफ देयर इज अ स्ट्रेट लाइन कैन आई यूज द स्ट्रेट लाइन इक्वेशन स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या होता है y2 - r1 डिवाइडेड बाय x2 - x1 इज इक्वल टू y2 - y1 डिवाइडेड बाय x2 - x1 is equal to y - y1 divided by x - x1 so ekdam easy sa graph hai theek hai can I use this equation yes theek hai ekdam simple hai aap koi bhi quantity ko x pe loge to second quantity kidhar chala jayega one ye formula mein hum log kaise substitute karenge we are going to check that in a while theek hai seedha numericals mein hum log dekhenge okay currently copy this one
डायग्राम राइट में ये बना दिया, अब चलेगा डायग्राम मतलब राइट में बना एकदम से बंदी बंद कर सोंगे इसमें, ठीक है नॉट वरी। इधर सब्स्टिट्यूशन पहले ये अगर 0 डिग्री सेल्सियस होगा इनफैक्ट तो y एक्सिस को टच ही नहीं करेगा, क्योंकि अगर y एक्सिस को टच किया मतलब x का वैल्यू कितना होगा और लेंथ ऑफ बॉडी कैंडिडेट भी इक्वल टू 0। x एक्सिस को टच कर सकते हैं, y एक्सिस को टच नहीं कर सकते। थर्मामीटर, ठीक है। बट अगर आप ये देखोगे ये जो फॉर्मूला रहेगा वहां पर रेसिस्टेंस ऑफ प्रेशर थर्मामीटर के लिए या फिर गैस थर्मामीटर के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। कैसे मैं बताता हूँ, थर्मामीटर के बारे में हम लोग बाद में देखते हैं, ठीक है। तो ओवर हियर राइट डाउन फर्स्ट सिंपली मैं तुमसे सब चार्ट करते ओके राइट डाउन द लेंथ ऑफ अ मर्क्यूरी कॉलम, द लेंथ ऑफ अ मर्क्यूरी कॉलम, द लेंथ ऑफ अ मर्क्यूरी कॉलम द थर्मामीटर इज, the length of a mercury column in a thermometer is, let us say 20 centimeter, 20 centimeter at 20 centimeter at 60 degrees Celsius and
25 सेंटीमीटर एट 25 सेंटीमीटर एट 80 डिग्री सेल्सियस. कैलकुलेट 80 डिग्री सेल्सियस. क्वेश्चन लिख लो पूरा पहले. कैलकुलेट द लेंथ ऑफ द थर्मामीटर, लेंथ ऑफ द मर्क्यूरी कॉलम. कैलकुलेट द लेंथ ऑफ द मर्क्यूरी कॉलम व्हेन टेम्परेचर इज. कैलकुलेट द लेंथ ऑफ द मर्क्यूरी कॉलम व्हेन टेम्परेचर इज. आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, मे बी आपको समझ में भी आ गया क्वेश्चन क्या है. फर्स्ट मुझे बताओ यहाँ पे अगर कोई भी क्वांटिटी एक्स पे ले लो, सेकंड क्वांटिटी कहाँ पे आ जाएगा, वाई पे. तो फर्स्ट लेंथ दिया है, फर्स्ट लेंथ लेंथ को मैं एक्स एक्सिस पे ले देता हूं, तो टेम्परेचर कौन सा एक्सिस पे आ जाएगा, वाई. तो फर्स्ट लेंथ कितना दिया है, तो क्या लिखो मैं एक्स वन इज इक्वल टू 20. सिमिलरली उसको करस्पोंडिंग टेम्परेचर, टेम्परेचर में किस पे लिखूं, वाई. तो क्या लिखो मैं वाई पर, वाई वन कितना ले दू 60. उसके बाद कितना 25, करस्पोंडिंग टेम्परेचर कितना है, तो वाई टू कितना 80. अब उन्होंने दिया है लेंथ फाइंड करना शायद से, बराबर है, और करस्पोंडिंग टेम्परेचर कितना दिया है 74. इज दिस पार्ट क्लियर. अगर आप टेम्परेचर एक्स पे ले रहे हो तो लेंथ वाई में ले लो, अगर लेंथ एक्स पे ले रहे हो तो टेम्परेचर वाई. इजी एकदम, सब्स्टिट्यूट कर लो यहाँ पे, डिवाइड कर दिया. आई होप सो 23.5 आ गया है. यह ऑनलाइन भी जो अटेंड कर रहे हैं. Okay.
यस सर, यस यहाँ पे भी आ गया 23.5 ये जो क्वेश्चन था राइट ऑफ नेक्स्ट क्वेश्चन The length of a mercury column. If the length of the mercury column is 7 centimeter at freezing point of water. 7 centimeter at freezing point of water. And 11 centimeter at boiling point of water. Okay, 11 centimeter at boiling point of water. Calculate the temperature when the length is. कभी सिंगल डिजिट नंबर बता दो यहाँ पे मुझे बताओ ऑक्सीजन कितना दिया है तो उसमें बच्चे तो क्यों हम एक्स वन अर्थाविंगली टेंपरेचर कितना है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर वन फ्रीज कहाँ पे होता है अर्थाविंग और सेकंड दिया है 611 मतलब एक्स टू दिया है 100 बराबर और एक्स दिया है कितना दिया 8.34 और सॉफ्ट क्या दिया
कर लो कॉम्पोनेंट का भी इवन देखते हैं आपसे ये है नेक्स्ट क्वेश्चन जी Yes, done. Yes. I think so. Everyone got the answer. 33 bonus five. Yes. Energy generator degree Celsius. Okay. Again. Okay. And now the next question. And one more thing. देखो सेम क्वेश्चन जो होता है वो आपको रेसिस्टेंस और प्रेशर थर्मामीटर्स में भी सेम ही आंसर देने वालेगा. फॉर एग्जांपल इफ आई टेक द क्वेश्चन एज अभी यहाँ पे देख लो इफ आई टेक द क्वेश्चन एज लेट अस से कि यहाँ पे ये वापस तो यहाँ पे नहीं वो अनलिमिटेड ही है Okay, look here. Okay. Yes, everyone. Look here. Same formula आपको resistance के terms में भी आएगा, ठीक है? तो resistance के terms में भी same formula कैसे आता है पहले मैं वो बता देता हूँ. Question आपको एकदम simple आ जाएगा कि yes, everyone, look here. अगर resistance question ऐसे है कि the resistance is 20 ohms at 78 degree Celsius. And it is 30 ohms at 90 degrees Celsius. ठीक है 20 पे 70 है और 30 पे 90 है ठीक है so we have to calculate the temperature when the resistance is let us say कि 25 होगा या फिर 35 होगा तो क्या हो जाएगा ठीक resistance आप किस पे लोगे x1 का आप क्या लोगे 20 ohms corresponding temperature आप कितना लोगे 70 by the R2 कहाँ पे लोगे आप Let us say 60 degree Celsius पे यहाँ पे 300 किलो पास्कल है तो फिर जब ये प्रेशर होगा 250 वैल्यू कितना होगा एक आप एक्स पे लोगे तो दूसरा वैल्यू आप किस पे लेना पड़ेगा आपको वाई पे तो तीनों के फॉर्मूले रहेंगे सेम वर्किंग अलग है थोड़ा सा वर्किंग प्रिंसिपल सेम है बट वर्किंग अलग अलग है कंस्ट्रक्शन अलग अलग होता है ठीक है सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व इट ओके सो यहाँ पे राइट ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन For a faulty scale, the freezing point of water is taken as. ये भी सिंपल है वैसे तो. For a faulty scale, the freezing point of water is taken as. -5 water is taken as -5 and boiling point of water is taken as and boiling point of water is taken as 103 ठीक है फ्रीजिंग पॉइंट कितने पे है -5 है सॉरी और बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इज एट 103 Calculate the actual temperature when the temperature shown by this scale is when the temperature so shown by this scale is 40 degree Celsius. Calculate the actual temperature when the temperature shown by this scale is 40 degree Celsius. एक्चुअल टेम्परेचर हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं जब ये स्केल कितना दिखा रहा है 40 किलो ये स्केल है 40 किलो ग्राम स्ट्रेट लाइन में जाएगा सेम ही ग्राफ अगर क्यों बनाना मानी बनाना तो सेम ही यस यस यस
ग्राफ हम लोग को अज्यूम करना पड़ेगा कि लीनियर ही है अभी यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फॉल्टी स्केल की रीडिंग एक्स पे ले लो और एक्चुअल रीडिंग किस पे ले लेंगे हम लोग वाई। तो फॉल्टी स्केल पहले की मैं रीडिंग दिखा रहा है माइनस फाइव, तभी एक्चुअल रीडिंग कितना है जीरो। फॉल्टी स्केल से अभी कितना मिलेगा वन जीरो कितना दिया थ्री, तब एक्चुअल रीडिंग कितना है हंड्रेड। तो फॉल्टी स्केल दिखाएगा कितना फोर्टी, एक्चुअल रीडिंग फाइंड करना है। जिस बात की है अभी ना, ठीक है, 41.6 सिंपल था ये। आपको जे डबल मेंस तक में ही आते हैं, ठीक है, उसके ऊपर ही आए।
अंडरस्टैंड दिस सम, ठीक है, यस एवरीवन, ओके, सम वैसे ज्यादा टफ नहीं है, ठीक है, बट सॉल्यूशन थोड़ा सा बड़ा आ जाएगा, लीनियर में ये कुछ नहीं आएगा, नीट में आपको लीनियर रिलेशन भी आएगा, ड्रॉ टॉप राइट डाउन, यस ड्रॉ टॉप राइट डाउन, ओनली एट राइट डाउन इफ द लेंथ ऑफ नेक्स्ट क्वेश्चन सर If the length of do not talk, आपको सुनाते देखो क्वेश्चन, yes, if the length of the mercury column in a thermometer, if the length of a mercury column in a thermometer is given by the length of mercury column in a thermometer is given by अब यहां पे देखो अल्फा टी स्क्वायर प्लस बीटा टी प्लस है ये अल्फा टी स्क्वायर प्लस बीटा टी प्लस गामा जैसे कुछ है ठीक है यहां पे अल्फा का वैल्यू इज इक्वल टू इज डू नॉट टॉप सो अल्फा इज इक्वल टू लेट अस से 2 × 10⁻⁴ ओके एंड बीटा ओवर हियर इज इक्वल टू 3 × 10⁻², and gamma over here will be equal to 50. Everyone look here. Any equation look, is given by, look here. Okay. Any equation? Okay. So look at pendition of the do not start solving. Pendition of the do not start solving. वैसे मैंने आपको बताया नहीं solve क्या करना है. So look. So first of all, tell me कि अब यहाँ पे pen है length and ये पूरा centimeters में है. पूरा centimeter में है length. L है लेंथ, T है टेम्परेचर, ओके? Tell me, ये लेंथ और टेम्परेचर में लीनियर रिलेशन है या नहीं है? पहले तो मुझे वो बता दो। ऐसे पता चलेगा। L रेशियो क्या है? 1। T का हाईएस्ट पावर कितना है? 2। L का हाईएस्ट पावर कितना है? 1। T का हाईएस्ट पावर कितना है? 2। तो लीनियर रिलेशन रहेगा या नहीं रहेगा? नहीं रहेगा। क्वाड्रेटिक बनेगा कैसे तो? ठीक है? वो हम लोग को चेक करना है, ठीक है? तो क्वाड्रेटिक बनेगा यहाँ पे कैसे तो वो हम लोग को चेक करना है बट बिफोर वी गो इनटू दैट पार्ट यहाँ पे तीन चार इम्पोर्टेंट चीज है तो सबसे पहले तो लीनियर रिलेशन नहीं है ठीक है तो इसको क्वेश्चन आगे क्या है वो बाद में देख लेते हैं पहले मुझे बताओ अल्फा बीटा गामा के मैंने वैल्यूज दे दिए दिस आर कॉन्स्टेंट्स ओके दिस आर कॉन्स्टेंट्स ओवर हियर अगर ये कॉन्स्टेंट्स रहेंगे तो इनका यूनिट है या नहीं है है या नहीं है मतलब हाँ वही मैं पूछ रहा हूँ मतलब यूनिट्स मतलब मैं वही पूछ रहा हूँ कि डायमेंशन है या नहीं है मुझे बताओ कॉन्स्टेंट्स के डायमेंशंस होते हैं हो सकते हैं ठीक है देयर इज अ पॉसिबिलिटी फॉर एग्जांपल ग्रेविटेशन कॉन्स्टेंट का तो यूनिट है ना ठीक है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर है बराबर तो मुझे बताओ यहाँ पे क्योंकि अवेलेबल यहाँ पे आपने काइनेमेटिक्स में ऐसे सम सॉल्व किए जहाँ पे यू हैव टेकन द वैल्यू समवॉट लाइक दिस एक्स इज इक्वल टू पाई टी स्क्वायर माइनस 2 टी ऐसा कुछ तो तब सॉल्व किया जहाँ पे आप इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन एवरेज वगैरह फाइंड कर सकते ठीक है मुझे बताओ ये जो अभी यहाँ पे दो कॉन्स्टेंट्स मुझे दिखाई दे रहे हैं एक तो फाइव है दूसरा माइनस 2 है बराबर ये कॉन्स्टेंट्स का यूनिट है या नहीं है या नहीं है ऐसे है सिंपल सा लॉजिक है कि वी कैन ऐड ओनली दोस क्वांटिटीज विच हैव सेम यूनिट ठीक है वी कैन ऐड ओनली दोस क्वांटिटीज विच हैव सेम यूनिट ठीक है तो सबका यूनिट क्या देना चाहिए सेम यहाँ पे फाइव का यूनिट क्या है देख लेते कहना है राइट फाइव का यूनिट है डायमेंशन देख लेते हैं कहना है ऐसे से x / t² बराबर है ये करेक्ट है तो फाइव का यूनिट क्या हो जाएगा यहाँ पे मीटर पर सेकेंड स्क्वायर तो फाइव का यूनिट है या नहीं है करेक्ट है कॉन्स्टेंट्स का यूनिट्स हो सकते हैं ठीक है जरूरी नहीं कि यूनिटलेस क्वांटिटी रहेगा लेट अस रिटर्न टू दिस पॉइंट तो यहां पे अल्फा बीटा गामा के यूनिट्स है या नहीं है अल्फा का यूनिट क्या रहेगा
सेंटीमीटर पर डिग्री सेल्सियस स्क्वायर, और बेटा का सेंटीमीटर पर डिग्री सेल्सियस और इस पर सेंटीमीटर। ओके, यूनिट है इसके, ठीक है, तो यूनिट्स के साथ देखो ये, ठीक है, एंड करते हैं राइट ऑफ द क्वेश्चन। उसके बाद देखो एक If so over here adult, if the freezing point and boiling point of water is assumed to be the standard for linear graph for calculating the temperature at 52 centimeter. Calculate the percentage error in temperature. ऐसे मुझे अप्रोच पता है, अप्रोच क्या है? मुझे आंसर में आंसर हम लोग बाद में देख सकते हैं, मुझे पहले अप्रोच पता था, अप्रोच क्या करूँ? मिल जाएगा टेम्परेचर, उसके बाद अच्छा ठीक है, शेड्यूल मतलब दिन थे टेम्परेचर हो गए, ठीक है, तो वो तो लेंथ शिफ्ट में दिया ही है ना ऑलरेडी, उससे टेम्परेचर आएगा, इससे लेंथ नहीं आएगा, टेम्परेचर आएगा। आगे बोलो, यस 52 पर प्लेस पे सब्स्टिट्यूट करेंगे जो टेम्परेचर है ना उसका डिफरेंस परसेंटेज एरिया में, ऐसे नहीं होता कि इक्वेशन आ गया तो आप डेरिवेटिव इंटीग्रेशन लोगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सही अप्रोच है आपका, यू कैन कंटिन्यू, ठीक है, तो हम लोग तब तक आगे का ये हम लोग देख लेते हैं यहाँ तक हाउ टू सॉल्व दिस पार्ट। पहले उन्होंने क्वेश्चन में स्पेसिफाई किया है कि 0 डिग्री और 100 डिग्री को उन्होंने स्टैंडर्ड मार्क किए थे, बराबर है, तो पहले तो मैं देखता हूँ कि लीनियर स्केल में आंसर कितना आ रहा है। तो यहाँ पे लीनियर स्केल से मुझे यहाँ पे टेम्परेचर आ जाएगा, ये सर्दी बंद हो गई, और इफ आई यूज अ लीनियर स्केल, ये लुक हियर, तो इफ आई यूज अ लीनियर स्केल तो मैं पहले x1, y1, x2, y2 वगैरह फाइंड करता हूँ, यस ओके, तो L1 will be equal to 0 degree Celsius, तो T is equal to 0 degree Celsius पे वैल्यू क्या हो जाएगा, कहने से ये 0 हो जाएगा और ये भी 0 हो जाएगा, तो इससे क्या बचेगा, गामा, और गामा का वैल्यू कितना है 50, तो L1 will be equal to 50 सेंटीमीटर बराबर है। नेक्स्ट, ये हम लोग कितने डिग्री सेल्सियस पे लेंगे, 100 डिग्री सेल्सियस का सॉल्यूशन मैं थोड़ा सा नीचे लिखता हूँ, यहाँ पे देखते हैं n इज इक्वल टू अल्फा, अल्फा का वैल्यू कितना है 2 × 10⁻⁴, और ये टेम्परेचर कितना है 100 मतलब 10⁻² लिख दो इसका स्क्वायर प्लस 5 ये है, यहाँ पे ये वाला वैल्यू है 3, ठीक है, सो ओवर हियर वी हैव 3, ठीक है,
So over here it will be equal to 3 into 10 raised to minus 2 into 10 raised to 2 plus 50. Whatever है? ये equation at least सबको substitution के बाद समझ में आ गया. Then if you 4 हो जाएगा 10 raised to minus 4 दोनों क्या हो जाएंगे? Cancel out तो क्या बचेगा? 2. 10 raised to 2 10 raised to minus 2 cancel out हो जाएगा क्या बचेगा? 3 plus 50 कितना हो जाएगा? 55. ठीक है. तो ये कितना आ गया? 55. ये T1 लिख दो. इसको क्या लिखूंगा मैं? T2. और यहाँ पे n हम लोगों को कितने लेंथ पे चाहिए? 52 सेंटीमीटर पे t चाहिए. तो सेम सेम फॉर्मूला y2 minus y1 divided by x2 minus x1. y2 के जगह पे मैं क्या दे रहा हूँ? लेंथ. ठीक है. सो y2 minus y2 is 55 minus 50. 55 minus 50 divided by x2 minus x1 100 minus 0 is equal to y minus y1 52 minus 50 divided by t पता नहीं माइनस टी वन. टी वन कितना है? जीरो. यहाँ तक सबको समझ में आया? तो फर्स्ट कैलकुलेट कर वैल्यू ऑफ टी. अब कैलकुलेट कर वैल्यू ऑफ टी रेट में रहेगा तो रेट में फिर करो शरीर को एक सब रेशो में रहेगा तो रेशो में कैलकुलेट कर लो कोई इशू नहीं. ओके डन. टी सबको 40 आ गया. ठीक है. आई थिंक सबको टी 40 आ गया. ठीक है. हां बाय 5 बाय 2 यहां पे आ जाएगा 40. करेक्ट है. ओके. आई होप सबको टी 40 आ गया. अब हम लोग वहां पे सबस्टिट्यूट करके देखते हैं कि एल का अगर वैल्यू मैं 52 सबस्टिट्यूट करता हूं तो वैल्यू कितना आएगा. इधर राइट द सेंस 52 इज इक्वल टू. ठीक है. 52 ओवर हियर इज इक्वल टू अरे हम लोग क्या ना नोट ऑफ नोट ऑफ. ओके. 52 इज इक्वल टू अल्फा. अल्फा का वैल्यू कितना है? 2 डिवाइडेड बाय 10 टू 4 एंट्रोपी स्क्वायर. आगे क्या आएगा यहां पे? प्लस बीटा का वैल्यू कितना है? 3. सो ओवर हियर इट विल बी इक्वल टू 3 डिवाइडेड बाय 10 टू 4 10 टू 2 इनटू टी प्लस 15. और इक्वेशन को मैं 10 टू 4 से मल्टीप्लाई कर देता हूं. ठीक है. और इक्वेशन को मैं 10 टू 4 से मल्टीप्लाई कर देता हूं. अगर पूरी इक्वेशन को 10 टू 4 से मल्टीप्लाई कर दिया ये हो जाएगा 5 2 आगे 4 0 पर रहेंगे. करेक्ट है. सो इट विल बी इक्वल टू 520000 इज इक्वल टू यहां से पहले तो हम लोग क्या कर देते हैं यहां पे देखो. सो और ये 52 को मैं अगर लेफ्ट में स्विच करता हूं तो 52 को अगर मैं लेफ्ट में स्विच करता हूं देन ओके 50 माइनस 52 कितना हो जाएगा? माइनस 2. करेक्ट. सो दिस सेम इक्वेशन कैन बी रिटन एज 2t स्क्वायर प्लस 300t माइनस
2, 3, 4 is equal to 0. Yes or no? Wherever it? So you have an equation of you? Correct. That is divided by 2. So if I divide it by 2, to kya ho jayega? T square plus 150. T minus 10,000 will be equal to 0. 10,000 की मुझे नहीं लगता कोई रूट्स आते हैं क्योंकि अगर आप देखो मतलब जो यहाँ पे मैच हो रहे हैं ठीक है यहाँ पे रूट से आपको सीधा नहीं आएगा ठीक है यहाँ पे देखो रजिस्ट्रेटर यहाँ पे देखो रजिस्ट्रेटर तो रूट्स तो यहाँ पे नहीं आएंगे डायरेक्टली तो व्हाट कैन आई डू इज आई कैन सॉल्व द क्वाड्रेटिक इक्वेशन यूजिंग द फार्मूला तो रूट्स आ रहे हैं क्या 100 × 100 लाइक 1000 × 10 ठीक है सो 200 × 50 तो 200 × 50 आ रहा है0 तो t के दो वैल्यूज आ जाएंगे -200 + 50 ये सभी हो क्या आ जाएंगे दो वैल्यूज आ जाएंगे एक तो -200 और दूसरा क्या आ गया इसमें से तो क्या रजिस्ट्रेटर डू नॉट तो -200 तो वैलिड नहीं रहेगा क्योंकि ऑब्वियस है क्योंकि अगर मैं लेंथ 4 लेता हूं तो इट टू डाई समवेयर अराउंड 40 करेक्ट तो यहां पे ऑब्वियसली करेक्ट आंसर कौन सा रहेगा 50 ठीक है आल्सो द रूट्स आर करेक्ट ठीक है चलो अब यहां पे देखते हैं तो टेंपरेचर कितना आ गया 50 मुझे बताओ ये एक्चुअल वैल्यू है या ये कैलकुलेटेड वैल्यू है करेक्ट रहेगा तो ये ऑब्जर्व वैल्यू है वो क्या है एक्चुअल वैल्यू तो एक्चुअल टेम्परेचर कितना है 50 ऑब्जर्व टेम्परेचर कितना है 40 परसेंटेज एरर कितने का आएगा तो यहाँ पे परसेंटेज एरर कितना आ जाएगा इजी है कैन आई राइट दिस एज 50 ये ऑब्जर्व वैल्यू है माइनस एक्चुअल वैल्यू डिवाइडेड बाय एक्चुअल वैल्यू इनटू 100 तो कितना 25% का एरर आ जाएगा ठीक है इफ यू चेक 25% का यहां पे एरर आ जाएगा इज दिस पार्ट क्लियर टू एवरीवन सर वो तो यू वो ऑब्जर्व टू द एक्चुअल कितना होगा ये वाला अगर देखोगे तो क्वेश्चन में एक सेकंड क्वेश्चन में क्लियरली स्पेसिफाइड है कि जो मल्टीली कॉलम है वो ये वाला इक्वेशन फॉलो कर रहा है ये वाला एक्चुअली वो फॉलो कर रहा है तो दिस इज अ ट्रू वैल्यू इससे जो है और ये मैं अज्यूम कर रहा हूं तो 20% है सर अब नीचे अपन चेक किए एक्चुअल वैल्यू 50 है ना 50 आ जाएगा तो ओवर हियर सॉरी 50 आ जाएगा यहां तो अगर आप देखोगे तो दिस शुड बी इक्वल टू 20% तो अगर आप देखोगे ये वाला जो लीनियर है उन्होंने क्वेश्चन में कहा था कि अज्यूम की ये दिया है क्या कि इट फॉलोस लीनियर वी आर अज्यूमिंग वहां पे देखा होगा क्वेश्चन में भी लिखा रहेगा ठीक है अज्यूमिंग दैट दिस इज फॉलोस अ लीनियर ग्राफ ये हम लोग का कैलकुलेटेड है तो 20% का एरर आ गया लिख लो Okay, for today we are going to solve only this much, but there are 2-3 important things which I want to talk about. Okay. So
फर्स्ट थिंग इज कि आपको आपका प्रोजेक्टर वगैरह ये सब हो चुका है, करेक्ट है? सर्कुलर मोशन में शॉर्ट टाइम में हो जाएगा, सर्कुलर मोशन इज टेकन सर्कुलर मोशन, इट विल बी ओवर इन सम टाइम, ठीक है? एंड इसमें जितने भी डाउट्स है, आई थिंक सो डाउट्स रहेंगे आपके, ठीक है? सो गिव मी जस्ट 2-3 मोर लेक्चर्स, ठीक है? थोड़ा सा टाइम कंस्ट्रेंट है, तो मैं 10th जैन की बात कर रहा हूँ, ठीक है? 10-15 जैन के आसपास की, ठीक है? क्योंकि एवरीवन नॉट लास्ट वेज, सो ओवर हियर गिव मी 2-3 मोर लेक्चर्स, ठीक है? टाइम कंस्ट्रेंट थोड़ा सा मैं यहाँ पे एडजस्ट कर लेता हूँ, आफ्टर 10th जैन 10-15 जैन के बाद, ओके? आपके जो भी डाउट्स है आई विल क्लियर दोस डाउट्स, ओके? डोंट वरी ओवरऑल, ठीक है? ओवरऑल जितने भी आपके पहले के भी डाउट्स है, बाद में के भी डाउट्स है, आई विल टेक दोस डाउट्स, ओके? जो भी है एक्सी वर्मा से, डीसी पांडे से, संगेज एंड जेडब्ल्यू स्टूडेंट्स आर फॉलोइंग, आई थिंक सो एक्सी वर्मा एंड डीसी एंड नेटवर्क ने भी एक्सी दिया, ठीक है? अगर आप देखो यस मॉड्यूल, अगर आपको चाहिए, अगर एच सी वर्मा, देखो एच सी वर्मा के लास्ट लास्ट के क्वेश्चन सर अबाउट JEE 11-2, मतलब वो एडवांस लेवल के है, लास्ट लास्ट के क्वेश्चन, अगर चाहिए नीट आई देयर आर नो एमसीक्यूज, ओके? एच सी वर्मा में मतलब हार्डली 2-3 ही होते, तो अगर नीट वालों को चाहिए, बिसाइड्स दिस, दिस आर ऑल्सो गुड बुक्स, पर बिसाइड्स दिस आपको चाहिए तो संगेज करके बुक है, यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दैट, आप नहीं सबके लिए जैसे वगैरह सबके लिए, अगर CMCHE संगेज, ठीक है? अगर आप ये देखोगे तो ये सेवरी बोलो के बाद में पैक करता, 2 मिनट सुन लो यहाँ पे, तो आप ये बुक्स फॉलो कर सकते हो इंस्टेड ऑफ एस वर्मा, ऐसे वर्मा भी आप कर सकते हो, यस 2 मिनट क्या हो गया, 2 मिनट बैठ जाओ, मैंने बोला आपको, so over here देखिए, so ये that is the first thing कि आपको यहाँ पे ये वाले books continue करने हैं, देखिए इसके doubts give me 2-3 more lectures, मैं आपको उसके बाद पूरा ये आपको ये बना के दे दूँगा, ठीक है? पूरा planner बना के दे दूँगा, and I think so everyone is from the integrated batch only, ठीक है? मेरे lecture के बाद अगर मेरा 1:30 या फिर morning lecture जो भी रहेगा 7:30 का या फिर 10:30 इधर का जब भी है, तो आई थिंक सो योर लेक्चर्स रन 10-1:30 तक रन करते हैं, ठीक है? उसके बाद अगेन आफ्टर 2-3 लेक्चर्स आपको नोटिफिकेशन उसका आ जाएगा, यू हैव टू कंपल्सरीली सेट फॉर एटलीस्ट 1-1.5 आवर, ठीक है? उसमें हर एक लेक्चर के बाद, जैसे कि आज तो इतना कुछ खास हुआ नहीं है, बट जैसे कि अगर मेरा हो गया कि थर्मल एक्सपांशन हो गया, ठीक है, जैसे लीनियर एरियल और वॉल्यूमेट्रिक एक्सपांशन वगैरह हो गया, ठीक है? तो हर एक चैप्टर में जितना सिखाया रहेगा ना, उसका देयर विल बी अ शॉर्ट टेस्ट ऑफ 10 MCQs फॉर 20 मिनट्स, ओके? मतलब 1:30 लेटर से 1 को आपका लेक्चर खत्म हो गया, लेटर से 1 को आपका लेक्चर खत्म हो गया, ठीक है? 1 से 1:20 तक यू विल गिव द टेस्ट, आफ्टर दैट टेक अ ब्रेक, ठीक है? आराम से 20-30 मिनट्स का ब्रेक ले लो, वी विल डिस्कस दोस क्वेश्चंस एंड आई विल गिव मेनी मोर थिंग्स, बहुत सारी चीजें हम लोग करेंगे, जैसे कि आपके डाउट्स वगैरह रहेंगे, वी विल कंप्लीट दोस डाउट्स एंड एवरीथिंग एंड देन यू विल लीव, ठीक है? ओके, सो ये बट गिव मी अगेन 2-3 ये सब बाद में, ये 10-15 के बाद की बात कर रहा हूँ, एक दो लेक्चर ऐसे ही चलेंगे आपके, आपका भी लेक्चर ही मैं, ठीक है? एंड आई विल टेक द डाउट्स टू, ठीक है? आज भी अगर आपको चाहिए तो मैं हूँ यहाँ पे, अगर आपको चाहिए तो डाउट्स क्लियर कर सकते हो। सेकेंडली इफ आई टॉक अबाउट टू इम्पोर्टेंट थिंग्स आर अबाउट द फर्स्ट थिंग इज अबाउट द पंक्चुअलिटी, आप सब लोग यहाँ पे टाइम पे आओगे रिगार्डलेस ऑफ द टाइमिंग ऑफ द लेक्चर, ठीक है? अगर 10:30 का रहेगा यू विल अराइव हियर बाय 10:25 वगैरह, ठीक है? अगर करेगा तो 5 मिनट्स अर्ली है, यस। एंड सेकेंडली यस एवरीवन, अगर आज आपको चाहिए तो आप बैठ सकते हो, डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हो, आई एम हियर 3:30 तक मैं रहूंगा यहाँ, ठीक है? एंड सेकेंडली जब भी आपको होमवर्क दिया रहेगा, ओके, यू विल कंप्लीट द होमवर्क इन द नेक्स्ट लेक्चर। अगर आप पहले के लेक्चर में एब्सेंट रहोगे फिर भी मुझे, अगर आप नेक्स्ट लेक्चर जब भी आओगे, प्रीवियस लेक्चर का होमवर्क और नोट्स दोनों कंप्लीट रहना चाहिए। इज दिस पार्ट क्लियर? ठीक है, आई होप सो दैट्स इट। और आपको कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो।
आ गए क्या हुआ, क्या कह रहे हैं? अच्छा मेरा चेहरा नहीं कर रहा है, अच्छा ठीक है डोंट वरी ओके सो ओके सो आई डोंट थिंक सो देयर आर एनी मोर डाउट्स. आपके जो भी डाउट्स अगर है टुडे आई विल क्लियर इट ठीक है. एंड आई थिंक सो दैट्स इट, वी विल वाइंड अप ठीक है. फर्स्ट लेक्चर है, आई एम गिविंग यू अ लिटिल बिट चलो मैं बता देता टेस्ट करा राइट.